हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल प्लांट्स स्पेस। आज तक हमने अपने गार्डन की अच्छी अच्छी तस्वीरें आपके साथ शेयर की, जिनमें अपने प्लांट्स की फ्रूटिंग फ्लावरिंग भी शेयर की और छोटी सी सीडलिंग किस तरह से एक खूबसूरत पौधा बनकर तैयार होता है ये भी शेयर किया। लेकिन आज हम आपके साथ अपने गार्डन की सबसे ख़राब तस्वीर शेयर करने वाले हैं, जिसको देखकर कोई भी नहीं चाहेगा कि उनका गार्डन ऐसा बन जाए। तो कल 25 फरवरी को रात 10:15 यानी 10:15 के आसपास बारिश शुरू हुई और वो लगभग 11:15 यानी 11:15 तक हुई, जिसमें बारिश तो थी ही लेकिन वो ओले की बारिश ज़्यादा थी, क्योंकि ओलों की संख्या बहुत ज़्यादा थी इस बार। तो पिछली बार भी काफ़ी ज़्यादा ओले पड़े थे, लेकिन हमारी तरफ इतने ज़्यादा ओले नहीं गिरे थे। इस बार कुछ ज़्यादा ही हैं, जो कि आप टेरेस गार्डन पर देख ही सकते हैं। और ये हम आधे घंटे बाद छत पर आए हैं, तो ये इतने हैं। तो आप समझिए जब बारिश पड़ रही होगी तो इनकी संख्या कितनी ज़्यादा होगी और इनका साइज़ भी कितना बड़ा होगा। तो ये पूरी छत पर, पूरे टेरेस पर इतने ज़्यादा एक लेयर जम गई है, पूरी लगभग 2 से ढाई इंच मोटी लेयर बन गई थी। और आप समझिए जितने भी हमारे गार्डन के प्लांट्स हैं उन पर क्या असर हुआ होगा। नाजुक पौधे तो टूट ही गए होंगे और साथ ही जो बड़े बड़े पेड़ भी हैं उन पर भी काफ़ी प्रभाव पड़ा। तो ये एक आइस प्लांट की बास्केट है, जिसमें आप देख सकते हैं कि जो ओले हैं वो कितने ज़्यादा बिछे हुए हैं और इनका जो साइज़ है, और जब ये इतनी ऊपर से गिरते हैं तो कितने ज़्यादा ये चोट पहुंचाते हैं हमारे पौधे को, आप समझ ही सकते हैं। तो लास्ट ईयर भी काफ़ी ज़्यादा थे, लेकिन इतने ज़्यादा नहीं थे। देखिए, आप हाथ से समझ सकते हैं, इसको अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी मोटी लेयर बन चुकी है। तो सबसे ज़्यादा दुख होता है जब हम इतनी मेहनत करते हैं अपने गार्डन में और कुछ इस तरह का प्रकृति का कहर आपके गार्डन पे बरस जाता है। तो आजकल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने नेचर से जुड़ें, प्रकृति से जुड़ें, जो कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ भी रहे हैं। और देखिए, इस तरह से ये नेस्टर्शियम है, आप पहचान लेंगे इनकी पत्तियों को। पूरा नेस्टर्शियम का जो पौधा है, फूल हैं, वो सभी इस तरह से टूट चुके हैं, क्योंकि इतने हाइट से जब ओले गिरते हैं तो उन पर चोट लगती है और ये आराम से टूट जाते हैं और बेकार हो जाते हैं। तो जो पूरी छत है हमारी ओलों से भरी हुई है और इस तरह से टूटी हुई पत्तियों से, फूलों से भर चुकी है, जो देखकर बहुत दुख हुआ। तो ये बारिश 10:15 से 11:15 यानी 10:15 से 11:15 तक चलती रही और हमें ये लग रहा था कि कब हम छत पर जाएं और देखें अपने पौधों को कि किस तरह से हो गए हैं। देखिए, पूरा ये नेस्टरशियम के 2 पौधे हैं, 2 पॉट्स हैं और पूरा ये ओलों से भरे हुए हैं। और इस तरह से ये पिटूनिया तो सब बेकार हो गई, जिसकी वीडियो अभी हमने आपके साथ शेयर नहीं की थी, लेकिन जो हम तैयार कर चुके हैं वो जल्दी ही आपके साथ शेयर करने वाले हैं। आइस प्लांट पर भी वीडियो जल्दी ही आएगी, जो कि हमने सेव की हुई है, लेकिन हम इंतज़ार कर रहे थे, वेट कर रहे थे कि थोड़ा और ज़्यादा फ्लावरिंग हम आपके साथ शेयर कर पाएँ। लेकिन अब हम जो जितनी वीडियो तैयार हो चुकी है उसको ही जल्दी ही शेयर करेंगे। ये जो साइड में आप पौधे देख रहे हैं, इन पर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा है, क्योंकि इनके पास में एक तो ये दीवार है, वॉल है, और ये एक जो हमारा एंटी मंकी नेट है, इसने भी काफ़ी सपोर्ट किया, क्योंकि जब ओले गिर रहे थे तो बहुत ज़्यादा बचाया। और इसके अंदर जितने भी पौधे हैं वो ज़्यादातर सेफ़ हैं, लेकिन जो टेरेस पर और जो पौधे हैं उन पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, जो हम आपके साथ सुबह के नंबर में शेयर करेंगे। तो इस तरह से ये बाहर का कुछ नज़ारा है, जो कि जो पूरी ही नाली है वो पूरी भर गई है ओलों से। और इस तरह से जो सहतूत यानी मलबेरी के फ्रूट्स आ रहे थे वो भी सब बेकार हो चुके हैं। आड़ू पर भी बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा है, जो पीच प्लांट है, हमारा ट्री है। और ये देखिए, किनारे किनारे पे जितने भी स्नेक प्लांट लगे हुए हैं उन सब में एक लेयर बन चुकी है। बहुत ही ज़्यादा ओले थे, इतने ज़्यादा ओले मैंने तो कभी नहीं देखे, जो इतने ज़्यादा प्रभाव पड़े हमारे गार्डन पे। तो इस टाइम जितने अगेव के पौधे भी हैं उन पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है, वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। आपको पता ही है कि अगेव प्लांट कितना हार्डी प्लांट है, लेकिन उसके जो पत्तियां हैं वो भी सब बेकार हो चुकी हैं ओलों से। और चारों तरफ जो सड़क है पूरी, वो रोड पूरी भर चुकी है, सफ़ेद हो चुकी है। ऐसा लग रहा है हम किसी हिल स्टेशन पे हो, जहाँ पर अभी अभी बर्फ़बारी हुई हो। और इस तरह से एक क्वेश्चन आया था, जब अभी हमने एक इंस्टाग्राम पे फ़ोटो शेयर की थी, तो उसमें क्वेश्चन आया है कि आपके पौधे क्या सरवाइव कर पाएंगे। तो देखिए, जो पौधे
बहुत ही नाजुक हैं और उन पर ज़्यादा चोट पड़ चुकी है, तो शायद ही वो सर्वाइव कर पाएँ। लेकिन जो थोड़े मज़बूत पौधे होते हैं, वो झेल जाते हैं ओलों को भी। तो इस तरह से ये एक पर्पल यैम है, जो कि हवाई घुइया भी इसको बोलते हैं कहीं-कहीं पर, हवाई आलू की तरह ही होती है ये। ये भी अपने आप टूट चुकी है ओलों से। और जो ढाक का पेड़ आपके साथ शेयर किया हुआ है पलाश का, टेसू का, उसकी भी बुरी हालत है और पूरा ये नीचे की तरफ आप पत्तियां देख सकते हैं कितनी फैली हुई थी। और ये मनी प्लांट का जो बड़ा मनी प्लांट होता है उसकी भी पत्ती पूरी टूट चुकी है और ओले आप देखिए कितनी ज़्यादा संख्या में हैं। तो आधे घंटे बाद भी ये इतनी ज़्यादा संख्या में है। तो रात के 11:30 बज रहे थे, लेकिन वीडियो शूट करके आपके साथ शेयर करना ज़रूरी था। तो इस समय देखिए, ये जो पौधों की हालत आप दिन में सही से देख सकते हैं। पॉपी का तो बिल्कुल बुरा हाल है, कितना नाजुक पौधा है, इस पर कली आ रही थी, ये भी पूरी टूट चुकी है। पॉपी का तो बिल्कुल ही सब पूरे बेकार हो गए हैं पौधे। और डहेलिया पर तो एक भी पत्ती नहीं रही है, जैसे कि आप देख ही रहे हैं। और रोज़ प्लांट की भी बुरी हालत है, जो इसमें न्यू शूट्स आ रही थी वो सभी टूट गई हैं ओलों की भारी चोट से। और जो पत्तियां थी वो सभी कट फट गईं। अलाइसम का बुरा हाल है, ये पूरा फ्लैट हो चुका है। पिटूनिया का तो इतना नाजुक पौधा है, बिल्कुल ही टूट चुका है। ये जो एंटी मंकी नेट है, इसकी हम बहुत ज़्यादा तारीफ़ करेंगे, इसने बहुत ज़्यादा बचाया है। और आप देख सकते हैं फूल भी खिल रहे हैं। पॉपी के, डायमॉर्फोथिका के, केल को बहुत ज़्यादा बचाया है। जेड प्लांट हमने शेयर किया था और उसमें नई नई शूट्स आ रही थी और देखिए कितनी ज़्यादा बुरी हालत। डहेलिया जो गुलदाउदी है, उसकी न्यू बेबी प्लांट्स जो आ रहे थे वो सभी बेकार हो चुके हैं। लेकिन जल्दी ही ये पौधा सर्वाइव करेगा, अच्छे से सर्वाइव करेगा और जल्दी ही इसमें ग्रोथ होगी। पिटूनिया इतनी खूबसूरत चल रही थी, फ्लॉक्स इतना खूबसूरत चल रहा था, ये सभी उन्होंने ओलों ने बेकार कर दिया। बहुत ज़्यादा दुख हुआ। डॉग फ्लावर जो यहाँ पर था, ये देखिए टूट चुका है, इसके सीड्स भी बन रहे थे, वो भी सब बेकार हो गए हैं। और ये जो पॉपी की कुछ कलियाँ हैं, ये भी टूट चुकी हैं। ये वांडरिंग ज़्यू है, इसकी हालत भी बिल्कुल बेकार है। ये साल्विया है, इस पर कई सारी कलियाँ आ रही थी, ये भी बिल्कुल बेकार हो चुका है। तो इस तरह से ये रोज़ प्लांट हैं, पूरे गार्डन में तबाही सी मच गई है। इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद आपको ये फल मिले तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है। इसीलिए कहते हैं कि नेचर जब अपना बदला लेती है, प्रकृति, तो उसका रूप काफ़ी भयंकर होता है। चलिए, हमारा तो कुछ नहीं, हमारे लिए तो ये सीजनल प्लांट्स थे, दोबारा खिल जाएंगे। लेकिन उनसे पूछिए, जो किसान हैं, उनका जो फसल है वो तैयार खड़ी हुई है और वो पूरी ख़राब हो गई है, तो हमसे ज़्यादा दुखी तो वो बेचारे होंगे। ये सारे पत्ते जो आप देख रहे हैं, ये टेरेस गार्डन के प्लांट्स के ही हैं। और ये मिट्टी है, जो मिट्टी हमें निकली है उसमें पौधों में से। और ये पूरा ढाक का पौधा है, जो पेड़ है, पलाश, टेसू जिसको कहते हैं। होली पर इसके ऑर्गेनिक कलर्स बनते हैं। इसकी हालत आप देख सकते हैं, सारी पत्तियां कट फट चुकी हैं, बेकार हो गई हैं। जबकि अब होली पर इसकी पत्तियां झड़ने का टाइम होता है, तो कोई बात नहीं, हम संतुष्ट हो जाते हैं इससे। लेकिन एक जो सबसे बड़ा नुकसान हमारे गार्डन का हुआ है, वो इसके फूल का हुआ है। एक बार 2018 में इस पे फूल आया था, तो उसको बंदर तोड़ गए थे। और एक बार अब 2020 में इस पे सेकंड टाइम फ्लावर आया है, जो कि अब इन ओलों ने बेकार कर दिया, जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। यहाँ पर था वो। और कल शाम ही हमने बंदरों से बचाने के लिए इस पर थोड़े से कांटे वगैरह लगाए थे। ये नहीं पता था कि शाम को ही इसका कल्याण हो जाएगा। और ये इस तरह से टूट गया है बिल्कुल। अब हमें ये नहीं मिल पाएगा, तो देखते हैं अब हमें कब इस प्लांट की फ्लावरिंग मिलती है। और ये कुछ दिन पहले ही हमने इसकी वीडियो शूट की थी। हमने सोचा जब इसमें फूल खिलेगा तो हम आपके साथ पूरी ही वीडियो शेयर करेंगे। लेकिन देखिए, इस तरह से इसका फूल ये आना शुरू हुआ था। तो जो जानते हैं ढाक के पर कैसे फूल आते हैं, वो समझ चुके होंगे कि इस पर ऑरेंज कलर के खूबसूरत गुच्छे में फूल आएंगे। लेकिन अब ये फूल हमें नहीं मिल पाएगा और ये जा चुका है। मनी प्लांट बड़ा वाला सारा बेकार हो चुका है, सारी पत्तियां कट फट गई हैं। अब इनको ठीक होने में थोड़ा समय लगेगा, जिसका हम वेट करेंगे। कमेंट बॉक्स में बताइए वीडियो कैसी लगी। थैंक यू।